जय हिंद दोस्तों। आज जो है मेरे पास एक ब्लूटूथ साउंड आया हुआ है और इसमें प्रॉब्लम क्या है आपको हम चेक करके दिखाते हैं। देखिए ये जो है ये बॉडी भी जो है ये जो है निकल गया है ना। तो इसमें अजीब तरह का प्रॉब्लम है, आपको हम कैसे दिखाएं। ये बॉडी भी जो सही से नहीं लग रहा है, नहीं तो हम आपको रुकिए एक मिनट चार्ज में लगा के दिखाते हैं। ये देखिए चार्ज में जो है लगा दिए हैं, है ना। देखिए ऑन हो गया। देखिए हल्का हल्का पट पट आवाज़ आ रहा है, देखिएगा, देखिए ना। देखिए पट पट जो है ये आवाज़ आ रहा है ना। जबकि ये ब्लूटूथ ऑन है, ऑफ में तो नहीं आएगा, पर ऑन जब करते हैं तो ये पट पट आवाज़ आता है। तो इसमें जो है क्या प्रॉब्लम होगा, और काफ़ी लोगों को जो है इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिलता है ये सब ब्लूटूथ में, है ना। तो इसका एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है वो बताते हैं। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम है ना। देखिए ये जो है मैंने ओपन कर दिया है ना। और जो है इसको फिर से जो है हम चार्ज में लगा के देखते हैं, है ना। तो ये देखिए चार्ज में जो है मैंने लगा दिया। इसको ऑन करते हैं। देखिए अभी भी पट पट आवाज़ कर रहा है ना। देखिए कभी कभी आवाज़ ज़्यादा बढ़ जाता है ना। तो देखो ये सब में जो है मैक्सिमम प्रॉब्लम आता है बैटरी का, मैक्सिमम। ठीक है, आप ये नहीं बोल सकते कि 100% आता है, 100% नहीं आता है, पर मैक्सिमम प्रॉब्लम जो है बैटरी का आता है। तो चलिए हम पहले इसको किट को बाहर करते हैं और फिर पता चलेगा, है ना। देखिए ये जो है इसका जो बोर्ड है, मदरबोर्ड, ये बाहर आ गया है ना। तो देखियो ये जो बैटरी का वायर है, ये वाला वायर है ना। तो ये वायर को क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। और जो है और किट में गंदा भी बहुत ज़्यादा है। तो चलिए ये अपना आदमी का है तो थोड़ा बहुत साफ़ वगैरह कर देते हैं, है कि नहीं। ऐसे भी किसी का भी रहेगा, पर हम लोग का काम ही है साफ़ करने का, तो साफ़ वगैरह कर देते हैं। क्योंकि देखो गंदगी से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम जो है उत्पन्न लेता है, और भी कुछ एक्स्ट्रा प्रॉब्लम आ जाए, इसलिए इसको हम साफ़ कर देते हैं। ये देखिए साफ़ हो गया है दोस्तों। देखिए ये जो है कट टूट फूट गया है ये वाला, तो इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये ब्लूटूथ है और आज के डेट में ब्लूटूथ से ही जो है लोग गाना वगैरह सुनता है ना। तो इसका कोई जो है नहीं, कुछ करना नहीं है, इसका यूज है भी नहीं। तो चलिए अब जो है मेरे पास एक बैटरी है, ये देखिए बैटरी है। तो इसमें जो है क्या करते हैं, हम सोल्डिंग करते हैं, और सोल्डिंग करके इसका प्लस माइनस जोड़ के देखेंगे कि प्रॉब्लम ख़त्म होता है कि नहीं होता है। और नहीं होगा तो फिर और भी आगे देखेंगे क्या प्रॉब्लम है ना। तो देखिए ये जो है मेरे पास इसी का तार जो है हम काट लेते हैं। देखिए ये जो है मैंने तार काट लिया है, और इसका प्लस माइनस जो है सोल्डिंग कर देना है। तो सोल्डिंग करने से पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे बिल्कुल साफ़ करना है, यहाँ पे पूरा घसना है। ये देखिए, है ना। जब तक नहीं घसोगे तब तक सोल्डिंग नहीं होगा। आप कितना भी मेहनत कर लोगे, सोचे हुए कि बिन घसे हुए सोल्डिंग हो जाएगा, तो संभव नहीं है। तो इसको बिल्कुल घसना है, ठीक है। और ये बैटरी दोस्तों मेरा नया है। देखिए ये जो है लिथियम आयन बैटरी है, और इसका मॉडल नंबर जो है 18650 होता है ना। तो चलिए पहले हम इसको ये चेक कर लेते हैं कि ये बैटरी सही है कि नहीं, क्योंकि देखो नया बैटरी भी जो है खराब आ सकता है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं। देखो ये आपका जो है माइनस रहा, और ये जो है ये प्लस रहा। तो देखिए ये जो 6 वोल्ट आ रहा है ना, 6 वोल्ट आ रहा है, इसका मतलब बैटरी जो है सही है। तो चलिए हम तो देखिए अब जो है इसमें सोल्डिंग करना है। तो पहले क्या करना है, पेस्ट दे देना है, ठीक है। देखो पेस्ट दे देना है, पेस्ट दे के थोड़ा सा क्या करना है, रगड़ देना है ना। तो पेस्ट दे दिए हैं, और यहाँ पे भी जो है पेस्ट ऊपर में भी दे देते हैं, ठीक है। देखिए दे दिए हैं पेस्ट। अब देखो शोल्डर जो है, सोल्डिंग आयरन में जो है शोल्डर थोड़ा ज़्यादा लेना है। ये देखिए शोल्डर ले लिए हैं, और यहाँ जो है दे देते हैं। देखिए शोल्डर पकड़ लिया है, और यहाँ भी सेम करना है। ये देखिए इसमें भी शोल्डर पकड़ लिया है। तो अब क्या है कि देखिए वाइट वाला जो माइनस में जोड़ देते हैं, तो ये जो पॉइंट है ये माइनस का है। तो ये देखिए माइनस में जोड़ दिए हैं, और ये जो है ये प्लस का है। तो ये ऊपर वाला प्लस होता है, तो प्लस में हम जोड़ देते हैं। देखिए प्लस में हम जोड़ दिए हैं, ठीक है। अब देखिए अब क्या है कि इसमें हम लगाते हैं, ठीक है। तो इसका जो है जैक यहाँ पे है, ये हम लगा देते हैं। देखिए
जैसे लगाएं ये ऑन हो गया, है ना। चलिए हम इसको ऑफ़ करते हैं और चार्ज में लगाते हैं। अब देखते हैं, देखिए ब्लूटूथ लेकिन चार्ज में लगा दिए है ना, और ऑन करते हैं। देखिए आवाज़ भी आ गया। तो दोस्तों ये जो है ठीक हो गया। और काफ़ी लोगों को जो है ये कन्फ्यूजन होता है कि ये पुट पुट का जो आवाज़ आता है तो ये प्रॉब्लम कहाँ से होगा, है ना। तो आई होप आपको बता दिए कैसे कहाँ से प्रॉब्लम आता है। और दोस्तों इसको जो है बस आप सेट नहीं किए हैं, सेट जो है करेंगे तो लंबा वीडियो बन जाएगा, पर जो मेन आपका प्रॉब्लम था वो मैंने बता दिया, है ना। तो आप सेट कर लेंगे, कोई सेट करना जैसे बस जैसे खोले तो वैसे सेट कर लेना, है ना। तो वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कर सकते हैं।